से जो है हम इस तरह की बहुत ही जो है ब्यूटीफुल और यूनिक किस्म की जो है टाइप कर सकते हैं। और ये आप लोग देख सकते हैं कीबोर्ड से स्क्रीन पर किस तरह का जो है मेरा शो हो रहा है। मैं कुछ भी टाइप करता हूँ जैसे कि लोगों के सामने भाई जो टाइप कर रहा हूँ सब कुछ आपके सामने ही है। देख सकते हैं किस तरह से जो है हम इस तरह की बहुत ही जो है ब्यूटीफुल और यूनिक किस्म की इमोजी वगैरह लगा के जो है हम टाइप कर सकते हैं। मैं कुछ और टाइप कर लेता हूँ जैसे कि कुछ भी और गाली वगैरह टाइप नहीं करता मैं ज़्यादा वीडियो में कि यार दोस्तों की आईडीज होती हैं सारी तो फिर अच्छा नहीं लगता। सिंबल भी लगा सकते हो आप, इमोजी भी लगा सकते हो, कुछ भी लगा सकते हो जो आपका दिल कर। यार आपके सामने टाइप कर रहा हूँ, देख सकते हो आप किस तरह से जो है हम इस तरह की बहुत ही जो है ब्यूटीफुल टाइप कर सकते हैं। वो आज मैं आपको वीडियो बताऊँगा। तो आपने करना है क्या है, वीडियो को जो है कंप्लीट वॉच करना है, स्टेप बाय स्टेप बस स्टेप आपने फॉलो करना है। जो स्टेप मैं बताता हूँ बस जस्ट वही स्टेप आपने करने हैं फॉलो। तो गाइस यहाँ पर जो है हम अपने कीबोर्ड में आ जाते हैं। ये यहाँ पर जो है मेरे पास ये कीबोर्ड पड़ा है, ठीक है। सॉरी ये यहाँ पे कीबोर्ड पड़ा है मेरा, कस्टम कीबोर्ड इसका नेम है। चलिए इसको कर लेते हैं ओपन। ओपन करने के बाद जो है आपसे जो है ये कुछ किस्म की जो क्या बोलते हैं उसको, चलिए मैं आपको यहाँ से जो है मैं इस कीबोर्ड को कर लेता हूँ ओपन। ओपन करने के बाद इस तरह जो है सिलेक्ट कीबोर्ड, इनेबल कीबोर्ड पहले बोले यहाँ कीबोर्ड का आपने कर देना इनेबल। उसके बाद सिलेक्ट कस्टम कीबोर्ड। चलिए यहाँ पर जो है इस कीबोर्ड को कर लेता हूँ मैं सिलेक्ट। सॉरी यहाँ से जो है ये वाला ये मैंने सिलेक्ट कर लिया। अब सिलेक्ट करने के बाद क्या करना है, डोंट टेक ट्यूटोरियल। चलिए यहाँ पर जो है हमने क्लिक कर देना। उसके बाद यहाँ से नेक्स्ट करते जाना है हमने और इसके बाद ये ओके कर देना। ओके करने के बाद जो है इस तरह के जो है हमारे पास सामने शो होगा इसका जो है इंटरफेस। अब हमने क्या करना है, हमें सबसे पहले यहाँ पे आ जाना है थीम में। थीम्स में जो है आने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं डिफरेंट किस्म के जो है आपको थीम्स वगैरह मिलेंगे। तो यहाँ पर जो है मैं कोई भी सिलेक्ट करा के आपको दिखाता हूँ। ये जैसे ब्लैक वाली है तो ये ब्लैक वाली जो है ये आप लोग देख सकते हैं इस तरह की जो है आपको शो होगी। अब इसके बाद ये वाली कर देते हैं कॉफ़ी कलर, ये आप लोग देख सकते हैं इस तरह का जो है शो होगा। उसके बाद यहाँ पे जो है नीचे ये पिंक कलर पड़ा है, पिंक कलर जो है इस तरह का आपको शो होगा। भाई यहाँ पे आपकी अपनी मर्जी, आपने जो करवाना ये कलर आपने करवाना है सिलेक्ट में। यहाँ पर ये पिटाया नेम जो है ये थीम इसको कर लेता हूँ सिलेक्ट। सिलेक्ट कराने के बाद सिंपल इसको कर देना है बैक। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद हमने जो है यहाँ पर कीबोर्ड साइज़ में आ जाना है। यहाँ पे कीबोर्ड साइज़ में आने देने के बाद यहाँ पर ये आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मेरा 2% है और यहाँ पे जो है 0 मैंने किए हुए। आपने अपनी मर्जी आप जितना एडजस्ट करो। उसके बाद ये नीचे वाली हमें मिल रही है 2 रोज़, ये इन दोनों को हमने क्या करना है, दोनों को हमने चेक कर देना है, मतलब इन दोनों को डन करके ही रखना है। उसके बाद जो है यहाँ से हमने आ जाना है ये टाइपिंग में। टाइपिंग में आने के बाद ये सब कुछ आपने जो है अलाउ रखना है। बस यहाँ पर जो है ऑटो करेक्शन ये वाला जो है ये वाला आपने क्या करना है ऑफ रखना है, ठीक है भाई। ऑफ रखने के बाद बाकी सब कुछ आप लोग के सामने ये आप लोग देख सकते हैं। नॉर्मल सेटिंग होती है, हर बंदे को पता होती है कीबोर्ड की। उसके बाद जो है यहाँ पर स्वाइपिंग वगैरह ये आप ऑन रखो ना रखो भाई ये आपकी अपनी मर्ज़ी है। मैं ऑन रखता हूँ, आपकी अपनी मर्ज़ी आप ऑन रखो ना रखो। उसके बाद ये साउंड एंड वाइब्रेशन है, ये दोनों जो है यहाँ से ऑफ करें। अगर आपको साउंड चाहिए तो बेशक आप इनको इनेबल करा अपनी मर्ज़ी के हिसाब से जो है सिलेक्ट करवा सकते हो। बट मेरे को साउंड नहीं चाहिए तो मैं जो है इनको जो क्या किया वो मैंने ऑफ किया हुआ है। उसके बाद चलते हैं अब अपने मेन काम की तरफ। यहाँ पर जो है कस्टमाइज़ की में हम आ जाते हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखा भी देता हूँ, ऐड आ गया। यहाँ पर जो है कस्टमाइज़ की में आपने आ जाना है, ठीक है। कस्टमाइज़ की में आ जाने के बाद अब ये देख सकते हैं यहाँ पर जो है मैंने इस तरह का जो कीबोर्ड है वो मैंने सेट करके रखा हुआ है। अब यहाँ पर ये सब कुछ ऐड करते हैं। अब यहाँ पे जो है सामने जो हमें शो कराने हैं वो जस्ट हम जो है ऊपर 2 ही शो करवा सकते हैं। ये आप लोग देख सकते हैं 2 ही शो करवा सकते हैं। नीचे आपकी मर्ज़ी, आप जितना कुछ आप रखो। मैंने बस 4 इमोजीज रखे हुए हैं, आपकी भाई अपनी मर्ज़ी है जितने कुछ आपने रखना है, ठीक है। अब यहाँ पे जो है करना कैसे है, हमने इसको जो है किस तरह से इमोजी वगैरह डालने हैं। चलिए मैं यहाँ पर से जो है इनको कर देता हूँ डेल, ठीक है। अब डेल करने के बाद मैं कर देता हूँ यहाँ से इसको सेव। ये आपने देख सकते हैं यहाँ से
अब इसके बाद जो है यहाँ पे ये वाला इसको भी मैं डेल कर देता हूँ और यहाँ से इसको भी डेल कर देता हूँ और यहाँ से कर देता हूँ सेव, ताकि ये जो है मैंने अभी इसको ख़त्म किया है। ठीक है, ये मैंने ख़त्म कर दिया आपको जस्ट दिखाने के लिए, क्योंकि मेरा कीबोर्ड तो ऑलरेडी बना हुआ है ना, तो जस्ट आपको मैंने दिखाना है कि भाई मैंने कैसे ऐड किया था। ठीक है, तो यहाँ से जो है मैंने यहाँ पे आ जाना है। आ जाने के बाद जो है यहाँ पर मैं कोई और कीबोर्ड सेलेक्ट करा के दिखाता हूँ, इमोजी उसमें होंगे। इसी कीबोर्ड में से अगर आपने इमोजी वगैरह सेट करवाने हो तो भाई यहाँ पर जो है ये आप लोगों को यहाँ पर से भी जो है बहुत सारे इमोजी वगैरह मिल जाएंगे, आपकी अपनी मर्जी, आपने जहाँ से सेट वगैरह करवाने हैं। ठीक है, चलिए मैं यहीं से आपको सेट करा के दिखा देता हूँ। जैसे कि ये दो मैंने ऊपर लगा दिए हेडिंग में। ठीक है, उसके बाद नीचे जो है बटन वैल्यू, अब यहाँ से जो है आपने हमें अब यहाँ पर कोई से भी जो है आपने इमोजी वगैरह जो है वो लगा लेने हैं। जैसे कि मैं लगा देता हूँ, ये लगा लीजिए, ये लगा लीजिए, इस तरह से। ओके, इस तरह से लगाने के बाद अब यहाँ पर जो है हमें सेव का मिल रहा है ऑप्शन, ये वाला, तो सेव के ऑप्शन को मैंने कर लेना है सेव। तो ये देख सकते हैं ऊपर हमारा सेव होगा। ठीक है, उसके बाद ये जो हमने इस वाली पे आना है। इस वाले के आने के बाद यहाँ पर जो है ऊपर मैं चलता हूँ यहाँ से इमोजीज में जाने के बाद भाई मैं यहाँ पे जो है ये वाले सेलेक्ट करा लेता हूँ इमोजी में। ठीक है, उसके बाद यहाँ से ये साइड वाले को प्रेस करके रखें तो यहाँ पे से इमोजी आ जाते हैं। ठीक है, उसके बाद क्या करना है, मैंने अभी यहाँ पे जो है ये आप लोग के सामने जो है डिफरेंट किस्म के फ्लावर्स वगैरह ये 4 मैंने सेलेक्ट करा ली। आपकी मर्ज़ी, यार आप 100 रखना चाहो 100 रख लो। ठीक है, कोई इसमें लिमिट नहीं होती, मर्ज़ी के हिसाब से जो है सेकंड वाले में आपने रखना है। ठीक है, इसको मैं कर लेता हूँ सेव। तो ये तरीका है जी, देख सकते हैं आप लोगों के सामने ये जो है दूसरा वाला भी हो गया है मेरा सेव। अब चलते हैं, मैं इसकी एक बार फिर से आप लोगों को जो है टाइपिंग दिखा देता हूँ कि भाईजान जी किस तरह की जो है टाइपिंग करने वाला है कीबोर्ड। देख सकते हैं आप लोगों के सामने जो है ये यहाँ पे मैंने हल्का से इसको लॉन्ग प्रेस करके रखा और ये आप लोगों के सामने जो है इमोजी वगैरह शो हो रहा है। ठीक है, उसके बाद जो है बहुत ही स्मूथ वगैरह वर्क करता है भाई कीबोर्ड। ये आपने कोई भी इमोजी लगाना है, मैंने यहाँ अगर आपको ये इमोजी वगैरह चाहिए होंगे तो भाई आप लोग मेरे को जो है मैसेज कर देना, ये फिर मैं डिस्क्रिप्शन में ही डाल दूंगा, ताकि कोई बड़े जो है कोई भी दोस्त मेरा जो है वो औखा जाने में औखा क्या बोलता हूँ यार, अपनी सराय की ज़बान भी आ जाती है वो, कोई बंदा जो है वो उसको तकलीफ़ ना हो। यही क्योंकि आज ये जो इमोजी वगैरह सेट करवाने होते हैं ना, इसमें बहुत सारा टाइम हमें लग जाता है इमोजी वगैरह ढूंढने करने में ये वो। तो अगर आप लोगों को चाहिए होंगे तो भाई मैं ये सारे इमोजी जो है आपको दे दूँगा, मेरे को व्हाट्सएप या इधर मैसेज कर दीजिएगा या फिर मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। तो ठीक है भाई, यही थी आज की ट्रिक। मिलती है इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।